अगर आपको रात में किसी बंद दुकान के अंदर से धीरे धीरे खट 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 की आवाज सुनाई दे और आप जानते हो कि उस दुकान की चाबी सिर्फ आपके पास है, तो क्या आप उसे खोलने की हिम्मत करेंगे? इस कहानी के लेखक है वीरा, जो कि हमारे सब्सक्राइबर ही है। ये घटना उसकी साथ ही घटी थी। तो आए सुनते हैं उसी की कहानी, उसी की जुबानी। अपनी आंख बंद करो और इस कहानी को महसूस करो। आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। उस रात हम 4 दोस्त छत पर बैठे थे। हल्की ठंडी हवा चल रही थी, लेकिन माहौल में अजीब सा सन्नाटा था। तभी मेरा दोस्त रोहित बोला, यार तू हमेशा कहता है ना कि तेरे साथ कुछ अजीब हुआ था उस बंद दुकान में, आज बता ही दे। मैं कुछ सेकंड तक चुप रहा, फिर धीरे से बोला, मैंने ये बात आज तक किसी को नहीं बताई, क्योंकि जो उस रात मेरे साथ हुआ था वो आज तक मेरे दिमाग से नहीं निकला। और सच कहूं, आज भी जब रात में लोहे की खटखट की आवाज सुनता हूं तो मेरा शरीर ठंडा पड़ जाता है। ये घटना लगभग 2 साल पहले की है। मैं उस समय अपने चाचा की किराने की दुकान संभालता था। दुकान बाजार के आखिरी कोने में थी। दिन में तो वहां काफी भीड़ रहती थी, लेकिन रात के बाद पूरा इलाका पूरी तरह सुनसान हो जाता था। उस दिन रात के लगभग 10:45 बज रहे थे। मैं दुकान बंद कर रहा था। लोहे का शटर नीचे खींचते समय घरर शटर की आवाज पूरी गली में गूंज गई। मैंने ताला लगाया और एक बार पीछे मुड़कर दुकान को देखा। सब कुछ बिल्कुल सामान्य था, लेकिन पता नहीं क्यों उस दिन मुझे ऐसा लगा जैसे दुकान के अंदर कोई खड़ा हो और मुझे देख रहा हो। मैंने खुद को समझाया, शायद थक गया हूं, और घर चला गया। रात के लगभग 1:30 बजे होंगे। मैं गहरी नींद में था। तभी अचानक मेरा फोन वाइब्रेट हुआ। ब्रर ब्रर। नींद खुल गई। फोन उठाया तो देखा अननोन नंबर। मैंने कॉल उठाई, हेलो, लेकिन उधर से कोई जवाब नहीं आया। बस बहुत हल्की सी खट खट खट, जैसे कोई लकड़ी पर धीरे धीरे थपथपा रहा हो। मैंने फिर कहा, कौन है? लेकिन तभी कॉल कट गया। मैंने सोचा कोई मजाक कर रहा होगा और फोन रखकर फिर सो गया। करीब 10 मिनट बाद फोन फिर वाइब्रेट हुआ। ब्रर ब्रर। फिर वही अननोन नंबर। इस बार मैंने कॉल उठाते ही कहा, कौन है भाई? उधर से फिर कोई आवाज नहीं, लेकिन इस बार मुझे साफ साफ सुनाई दिया, लोहे पर किसी के नाखून रगड़ने की आवाज। क्रीक। मेरे शरीर में एकदम ठंडा झटका सा लगा। फिर कॉल कट गया। मैंने तुरंत नंबर पर वापस कॉल किया, लेकिन नंबर स्विच्ड ऑफ। मैंने फोन साइड में रखा, लेकिन उसी समय मेरे फोन पर एक मैसेज आया। उसमें सिर्फ 2 शब्द लिखे थे, दुकान खोलो। मेरे दिल की धड़कन तेज हो गई। मैंने सोचा, कौन भेज सकता है ये? लेकिन तभी दूसरा मैसेज आया, मैं अंदर हूं। मेरे हाथ कांपने लगे, क्योंकि दुकान की चाबी सिर्फ मेरे पास थी। उस रात पूरा बाजार बंद था और कोई अंदर कैसे हो सकता था? मैंने खुद को समझाया, कोई दोस्त मजाक कर रहा होगा, लेकिन पता नहीं क्यों मेरे मन में अजीब डर बैठ गया था। करीब 2:15 बजे मैंने फैसला किया कि जाकर देखता हूं। मैं बाइक लेकर दुकान की तरफ निकल गया। पूरी सड़क खाली थी, कहीं कोई इंसान नहीं, सिर्फ दूर कहीं कुत्तों के भौंकने की आवाज, भौं भौं भौं, और बिजली के तारों की हल्की आवाज। जब मैं दुकान के पास पहुंचा तो मेरा दिल जोर जोर से धड़कने लगा, क्योंकि दुकान का शटर हल्का सा हिल रहा था, जैसे अंदर से कोई उसे छू रहा हो। मैं धीरे धीरे आगे बढ़ा। पूरा बाजार अंधेरे में डूबा हुआ था। सिर्फ एक स्ट्रीट लाइट जल रही थी और उसकी पीली रोशनी मेरी दुकान के आधे शटर पर पड़ रही थी। तभी अंदर से आवाज आई, खट खट खट। मेरी सांस रुक गई। मैंने डरते डरते कहा, कौन है अंदर? कोई जवाब नहीं, लेकिन आवाज बंद हो गई। पूरा माहौल फिर से खामोश। इतना सन्नाटा
कि मुझे अपनी ही सांसों की आवाज सुनाई दे रही थी। मेरे हाथ कांप रहे थे, लेकिन मैंने ताला खोल दिया। टक! ताला खुलते ही मेरा दिल जोर से धड़कने लगा। मैंने धीरे धीरे शटर उठाया। गड़गड़गड़। जैसे ही शटर ऊपर गया, दुकान के अंदर पूरा अंधेरा था। मैंने मोबाइल की टॉर्च ऑन की और अंदर कदम रखा, लेकिन जैसे ही मैं अंदर गया, मुझे एक अजीब चीज महसूस हुई। दुकान के अंदर बहुत ठंड थी, जबकि बाहर गर्मी थी। मैंने टॉर्च चारों तरफ घुमाई। सारे सामान अपनी जगह पर थे, कुछ भी गड़बड़ नहीं। मैंने राहत की सांस ली। शायद मैं ही बेवजह डर गया, लेकिन तभी मेरे पीछे से शटर अपने आप गिर गया। धड़ाम! मैं पूरी तरह डर गया। दुकान में पूरा अंधेरा हो गया और उसी समय मेरे ठीक पीछे किसी की धीमी सांसों की आवाज सुनाई दी। मेरे हाथ से मोबाइल लगभग गिर गया। मैं धीरे धीरे पीछे मुड़ा, लेकिन वहां कोई नहीं था। मैंने घबराकर फिर से चारों तरफ टॉर्च घुमाई और तभी मेरी नजर दुकान के कोने में रखे पुराने शीशे पर पड़ी। टॉर्च की रोशनी जैसे ही उस पर पड़ी, मेरे पैरों से जमीन खिसक गई, क्योंकि उस शीशे में मेरे पीछे कोई खड़ा दिखाई दे रहा था। एक लंबा काला साया जो बिल्कुल मेरे पीछे खड़ा था। लेकिन जब मैंने तुरंत पीछे मुड़कर देखा, वहां कोई नहीं था। उस रात मैं किसी तरह शटर उठाकर बाहर भागा और बिना पीछे देखे घर पहुंच गया। अगली सुबह जब मैं दुकान पर वापस गया तो सब कुछ सामान्य था, लेकिन दुकान के अंदर फर्श पर धूल में किसी ने उंगली से लिखा हुआ था, मैं अभी भी अंदर हूं। और सबसे डरावनी बात, वो लिखावट मेरी ही हैंडराइटिंग जैसी थी। आज तक मुझे समझ नहीं आया उस रात दुकान में असल में कौन था, और अगर वो मैं नहीं था तो फिर वो कौन था जो मेरे पीछे खड़ा था। अगली सुबह जब मैं दुकान के अंदर खड़ा था, मेरी नजर बार बार उसी जगह पर जा रही थी जहां धूल में लिखा था, मैं अभी भी अंदर हूं। मैंने घुटनों के बल बैठकर उस लिखावट को ध्यान से देखा। मेरे हाथ ठंडे पड़ गए, क्योंकि वो लिखावट सच में मेरी ही जैसी थी। हर अक्षर, हर घुमाव, सब कुछ। मेरे दोस्त कहते थे कि मेरी हैंडराइटिंग थोड़ी टेढ़ी होती है, और उस धूल में भी वही टेढ़ापन था। मेरे दिमाग में एक ही सवाल घूम रहा था, अगर ये मैंने नहीं लिखा तो किसने लिखा? दुकान के अंदर उस समय भी अजीब सा सन्नाटा था। बाहर बाजार खुल चुका था, लोगों की आवाजें आ रही थीं, लेकिन दुकान के अंदर ऐसा लग रहा था जैसे आवाजें अंदर आने से डर रही हों। उस दिन मैंने तय किया कि अब इस बात को भूल जाऊंगा। शायद सच में मैं रात को डर के कारण कुछ लिखकर भूल गया हूं। पूरा दिन दुकान में ग्राहकों की भीड़ लगी रही, सब कुछ सामान्य था, लेकिन शाम होते होते मुझे फिर वही अजीब सा एहसास होने लगा, जैसे कोई पीछे से मुझे देख रहा हो। जब भी मैं पीछे मुड़ता, वहां कोई नहीं होता, लेकिन दुकान के कोने में रखा वो पुराना शीशा बार बार मेरी नजर में आ रहा था, और हर बार मुझे ऐसा लगता जैसे उसमें एक साया खड़ा है जो मुझे देख रहा है। रात के करीब 10:30 बजे मैंने दुकान बंद कर दी। शटर गिराते समय फिर वही आवाज आई, घड़र। लेकिन इस बार जैसे ही शटर पूरी तरह बंद हुआ, अंदर से बहुत हल्की आवाज आई, ठक। मेरे हाथ वहीं रुक गए। मैंने कुछ सेकंड तक ध्यान से सुना, फिर वही आवाज, ठक ठक, जैसे कोई अंदर से धीरे धीरे शटर पर थपकी दे रहा हो। मेरे गले से आवाज ही नहीं निकल रही थी, क्योंकि दुकान के अंदर तो कोई था ही नहीं। मैंने जल्दी से ताला लगाया और बिना पीछे देखे घर चला गया। लेकिन उस रात नींद नहीं आई। करीब 2 बजे रात मेरी आंख अचानक खुल गई। कमरे में घना अंधेरा था, सिर्फ दीवार पर लगी घड़ी की आवाज सुनाई दे रही थी, टिक टिक टिक। मैं करवट बदलने ही वाला था कि तभी मुझे लगा मेरे कमरे के दरवाजे के बाहर कोई धीरे धीरे चल रहा है। चर चर, जैसे लकड़ी के फर्श पर कोई कदम रख रहा हो। मैंने धीरे से आवाज लगाई,
कौन है? कोई जवाब नहीं, लेकिन कदमों की आवाज रुक गई। कुछ सेकंड बाद मेरे फोन में मैसेज नोटिफिकेशन आया। टिंग! मैंने फोन उठाया। स्क्रीन पर वही अननोन नंबर। मैसेज में लिखा था, तू मुझे बंद नहीं कर सकता। मेरी सांस अटक गई। उस मैसेज के नीचे एक और मैसेज आया, क्योंकि, और फिर तीसरा मैसेज, मैं तेरे साथ ही आया हूं। मेरे हाथ कांपने लगे। मैंने तुरंत कमरे की लाइट ऑन कर दी। पूरा कमरा खाली था, लेकिन तभी मेरे पीछे दीवार पर लगे आईने में मुझे कुछ दिखाई दिया। मेरे पीछे एक काला साया खड़ा था, बिल्कुल चुप, बिल्कुल स्थिर। मेरी सांस रुक गई। मैं धीरे धीरे मुड़ा, लेकिन पीछे कोई नहीं था। उस रात के बाद मैंने वो दुकान हमेशा के लिए छोड़ दी। आज 2 साल हो गए। मैंने कभी उस बाजार में वापस कदम नहीं रखा। लेकिन 3 दिन पहले मेरे फोन पर फिर वही अननोन नंबर से मैसेज आया। मैंने कांपते हाथों से उसे खोला। उसमें सिर्फ एक फोटो थी। फोटो में वही मेरी पुरानी दुकान थी। शटर आधा खुला हुआ, अंदर पूरा अंधेरा, लेकिन उस अंधेरे में एक साया खड़ा था। और सबसे डरावनी बात, वो साया बिल्कुल मेरी तरह दिख रहा था। और फोटो के नीचे लिखा था, दुकान अभी भी खुली है और मैं अभी भी अंदर हूं। उस रात के बाद मैंने कभी उस नंबर को जवाब नहीं दिया, लेकिन आज भी कभी कभी रात में मेरे फोन पर एक नोटिफिकेशन आता है, अननोन नंबर, और मैसेज में सिर्फ एक लाइन होती है, कब आ रहा है? क्या वीरा के जैसा आपके साथ भी ऐसा घटना घटी है? अगर घटी है तो कमेंट करना ना भूले, और ऐसे ही कहानी सुनने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले।